हेलो दोस्तों, मैं हूँ हासिम बाजार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे हैं पल्सर 150 है दोस्तों, और इसमें दिक्कत आ चुका है। गाड़ी में जो है साउंड का इशू है, और हर तरह से जो है गाड़ी रेंज नहीं बना पाता है। यहाँ पर दिखा दें गाड़ी को, प्रॉब्लम को पहले फेस करवा दें आपको। यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे और इस तरह से गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है, देख पा रहे होंगे। यहाँ पर साउंड आप सुन पा रहे होंगे। इस तरह से ये साउंड कर रहा है। और यहाँ पर दूसरा इसमें प्रॉब्लम है, गाड़ी मोबिल भी उठाता है। यहाँ पर धुआं देखा तो दोस्तों, यहाँ पर जो है गाड़ी को ऑफ करे थे। तो यहाँ पर जो है इसका टाइमिंग चेन का इशू है। टाइमिंग चेन में साउंड कर रहा है, और इसका पिस्टन में भी इशू है, क्योंकि इसका मोबिल भी उठा रहा है। तो इसका जो है हाफ इंजन का काम किया जाएगा। तो किस तरह से क्या क्या करना है दोस्तों, बजाज की जो गाड़ी है हमारा पल्सर का, उसमें ज़्यादातर क्या दिक्कत आता है वो सारा इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। वीडियो में नए होंगे, वीडियो को लाइक कर लेना, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारा बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस गाड़ी को ओपन करेंगे। सारा कुछ यहाँ पर लोग तक हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसमें जो है हमारा टाइमिंग चेन और इसका भाल वगैरह, गेट वगैरह कट जाता है। सारा कुछ जो भी प्रॉब्लम आता है इसके अंदर, वो हम इसको करके बताएँगे। तो दोस्तों, इसको फटाफट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर जो है सारा कुछ हम ओपन कर चुके हैं। यहाँ पर दिखा दें आपको, ये हमारा केम सापट है, इसमें कोई इशू नहीं है। क्या क्या डैमेज रहेगा वो सारा इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो यहाँ ओपन कर चुके हैं। तो यहाँ पर जो है ओपन कर चुके हैं। इस हेड को भी हम बाहर ले चुके हैं, यहाँ पर दिखा दें। तो दोस्तों, इसमें जो है हमारा सीट भी कट जाता है। पल्सर में ज़्यादातर ये इशू होता है। तो इसको हम ओपन के दौरान आपको दिखाएँगे। और यहाँ पर दिखा दें प्रॉब्लम किस तरह का है। यहाँ पर देख पा रहे हैं पिस्टन जो है हमारा पूरा ऊपर नीचे पले है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, प्रॉपर तरह से ये हमारा पूरा तरह से पले है। तो यही कारण है दोस्तों, हमारा रिंग पिस्टन जब बढ़ जाता है हीट होके, तो हमारा मोबिल जो है ऊपर तक चढ़ने लगता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस बालों को ऊपर निकाल लेंगे, इस तरह खींच लेंगे और आपको लाइव बताएंगे कि रिंग का क्या कंडीशन है अंदर। तो बाहर से कंडीशन सारा कुछ पता चलता है, पर आपको लाइव बता रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पर जो है इसको निकाल लेते हैं, बलों को हम बाहर ले लेते हैं पूरा तरह से, और आपको लाइव बताएंगे इसमें दिक्कत किस तरह से आता है। तो यहाँ पर जो है बलों को हम बाहर की ओर ले लेते हैं। यहाँ पर दिखा दें आपको, ये बलोक है हमारा। तो यहाँ पर जो है स्क्रेच भी हल्का हल्का है, पर इसमें इशू ज़्यादा है हमारा पिस्टन के अंदर। यहाँ पर दिखा दें, हीट होने के कारण जो है ये जो हमारा ब्रेक पड़ जाता है दोस्तों। तो ये मोबिल चढ़ने का इशू होता है, तभी हमारा पिस्टन में इस तरह से इशू होता है। यहाँ पर पूरा देख पा रहे हैं, पूरा ब्रेक पड़ा हुआ है। तो ये हमारा जो आयल वाला रिंग है, ये प्रॉपर तरह से काम नहीं करता है, और हमारा आयल ऊपर की ओर चढ़ने लगता है। इस पिस्टन को निकाल लेते हैं और आगे का आपको बताते हैं और क्या कंडीशन इसका ख़राब है। तो यहाँ पर जो है पूरा कंडीशन इसका ख़राब हो चुका है। पिस्टन रिंग नया लगेगा कंप्लीट। हमारा बलों को भी बोर किया जाए, बटन ओपन हुआ है, 25 नंबर पिस्टन इसमें यूज किया जाए। और दोस्तों, पल्सर में ज़्यादातर दिक्कत यहाँ हेड में आता है। यहाँ पर बता दें, ये बड़ा वाला वाल जो है इसको हम ओपन कर चुके हैं और लाइव बताएंगे आप। ये वाल जो है हमारा पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा, पूरा तरह से धार हो चुका है, चारों तरफ से ये कट चुका है। और यही कारण है जो हमारा साउंड करता है, और हमारा गेट भी कट जाता है। तो ये सीट को भी कटवाना पड़ेगा, और यहाँ गेट को भी आप चेक करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें हल्का पले है, तो इसको नया भाल्व डालने के टाइम इसका गेट भी चेंज किया जाएगा। दूसरा वाला भाल्व बता दें तो ज़्यादा हमारा बड़ा वाला ही डैमेज होता है, छोटा वाला में ज़्यादा इशू नहीं रहता है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका कंडीशन थोड़ा ठीक है, पर ये जो है पूरा तरह से कट चुका है। तो नया भाल्व, नया पिस्टन रिंग लगेगा इसमें, और सारा कुछ काम कराएंगे दोस्तों। और इसको जो है खैरात वाले के पास से बोर करा के लाएँगे, और ग्राइंडर वगैरह सारा करवा के और आपको फिटिंग के दौरान बताएँगे। पर देख पा रहे हैं ये लेस से जो है सारा काम हम करवा के लेकर आ चुके हैं। और यहाँ पर दिखा दें आपको, इस तरह से क्रॉस बोर मारा जाता है। यहाँ पर प्रॉपर तरह से दिखा दें, यहाँ पर आपको निशान दिख पा रहा होगा, चारों तरफ मामूली सा निशान यहाँ पर दिखता होगा, इस तरह से स्क्रेच। तो ये हमारा क्रॉस बोर है दोस्तों। और इसी तरह से बोर कराने से जो है हमारा परफेक्ट तरह से चलता है, लाइफ ज़्यादा रहता है, और मोबिल उठाने का इशू नहीं रहता है। तो कभी भी करवाना है तो आपको क्रॉस बोर करवाना है, तभी उसका लाइफ रहेगा। यहाँ पर देख पा रहे हैं नया भाल्व जो है
ये हमारा बजाज का ओरिजिनल है। दोनों वाल्व को हम नया इसमें असेंबल किए। और वाल्व डालने के टाइम दोस्तों इस गेट को है प्रॉपर तरह से चेक करना पड़ता है। यहाँ पर जो गेट लगा हुआ है दोनों के साइड, ये गेट अगर कटा रहेगा आपका तो नया वाल्व डाल के आपको कोई फ़ायदा नहीं होता है और फिर वापस साउंड करने लगता है। तो ये सब ज़रूरी रहता है करवाना। यहाँ पर पिस्टन बता दें, ये हमारा BS4 मॉडल है। तो इस तरह का पिस्टन होता है हमारा BS4 मॉडल में, देख पा रहे होंगे इस तरह का पिस्टन है। ये पहला टेम बोर हुआ है, ये हमारा 25 नंबर है, दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों इसको फटाफट फिट करेंगे। हाल है ये हमारा वाल्व वगैरह सारा कुछ असेंबल कर लेते हैं, आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर जो है वाल्व को हम इसमें सेट कर चुके हैं हेड के अंदर, आप देख पा रहे होंगे। और ये पिस्टन में भी रिंग को हम पहना चुके हैं, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों पिस्टन में रिंग कैसे लगाना है वो हमारा वीडियो में जाके आप देख सकते हैं। और इसको हम फटाफट फिट करते हैं और इसको गाड़ी के ऊपर चढ़ाते हैं। तो दोस्तों फटाफट पिस्टन को असेंबल कर लेते हैं और हेड वालों को चढ़ाएंगे गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पर जो है पैकिंग वगैरह हम लगा चुके हैं और ये दोनों बूथ को भी लगा दिए हैं और डायरेक्टली बलों को हम चढ़ाएंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर जो है इस तरह से हम आसानी के साथ इसको यहाँ पर जो है बलोक हमारा कंप्लीट बैठ चुका है और इसमें गैस्केट को लगाएंगे और इसका हेड को भी कंप्लीट चढ़ाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर जो है मुकम्मल तरह से सारा काम हम कर चुके हैं इसका और इसमें नया इंजन ऑयल को डालेंगे हम और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो कैस्ट्रॉल एक्टिव का ओरिजिनल मोबिल है 1 लीटर वाला, पल्सर 150 में 1 लीटर ही लगता है दोस्तों। इसको डाल लेते हैं इसमें प्रॉपर तरह से और गाड़ी को स्टार्ट भी करेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से मोबिल को तो यहाँ पर जो है मोबिल को हम डाल चुके हैं और इस जगह पे लेबल बता दें आपको, यहाँ पर देख पा रहा होगा हमारा प्रॉपर तरह से ये हमारा मोबिल बराबर बता रहा है। तो 1 लीटर का कोटा ही रहता है दोस्तों। इसमें डाल चुके हैं, ढक्कन को लगा लेते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करके और लाइव बताएंगे। और जो है फाइनली काम हो चुका है, इसका इंजन ऑयल को भी हम डाल चुके हैं और गाड़ी को इसी तरह से एक बार स्टार्ट करके हम चेक कराएंगे। उसके बाद टैंक को भी लगाएंगे। यहाँ पर एक बार स्टार्ट करेंगे, इसका साउंड सुनाएंगे आपको प्रॉपर तरह से। गाड़ी स्टार्ट करने में देख पा रहे हैं यहाँ पर पेट्रोल नहीं है इसके अंदर, गाड़ी का टैंक लगा लेते हैं और प्रॉपर तरह से साउंड आपको सुनाएंगे। तो यहाँ पर फाइनली सीट पैनल सारा कुछ हम लगा चुके हैं दोस्तों। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, इसका साउंड आपको सुनाएंगे। किस तरह का साउंड है आप कमेंट में बताइए। यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे इस तरह से और गाड़ी को सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। तो यहाँ पर इंजन साउंड सुना दे आपको परफेक्ट तरह से इसका साउंड है, कोई तरह का इशू नहीं इसमें देख पा रहे हो। तो ऊपर तरह से इसका एकदम नॉर्मल इंजन आ रहा है। यहाँ पर एक्सलेट करेंगे हल्का सा, साउंड नहीं है, पेडल गियर वगैरह सारा कुछ चेक कर दिया गया है, परफेक्ट तरह से साउंड हो गया है। इसका जो है प्रॉब्लम सारा कुछ साउंड प्रॉपर एकदम हो गया है और सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। यहाँ पर गाड़ी को ऑफ करें। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। आज तक की वीडियो यही करते हैं।